गाइस सबसे पहली चीज है, अगर आप इस बाइक की एक बार टंकी फुल करा दोगे ना तो तकरीबन 1 महीना आपको सोचने की जरूरत नहीं है, जितनी चलानी है चलाओ, फ्यूल के बारे में भूल जाओ। बट उसमें ऐसा नहीं है। दूसरा कारण, अगर वो बाइक कहीं गिरती है तो भाई उसमें बचेगा कुछ नहीं, और अगर ये बाइक कहीं गिरती है तो इसका जाएगा कुछ नहीं भाई। दूसरा रीजन गाइस, इसमें आप बहुत मुश्किल से 2 बंदे बिठा सकते हो। जो आपकी पीछे गर्लफ्रेंड बैठेगी वो बहुत परेशान हो जाएगी। इसमें आप अपनी 2 गर्लफ्रेंड्स बिठा सकते हो अगर आप में हिम्मत है तो। जो R15 V3 है वो बहुत ज्यादा खर्चा करा सकती है इन टर्म्स ऑफ सर्विस, बट भाई इसको कुछ ऐसी जरूरत नहीं है। बहुत सस्ती सी सर्विस है, 300-400 में 500 में सर्विस हो जाती है आपकी, एंड यू आर गुड टू गो। और गाइज 5वां रीजन जो सबसे जरूरी है कि भाई ये बाइक लोगे तो आपके घर वाले आपसे खुश रहेंगे, उनको भी लगेगा कि आपने बाइक लिया